सो हे गाइस, वेलकम बैक टू दी शो। आप देख रहे हैं खोजडील और मेरा नाम है हारिस। दोस्तों, इमर्जन रॉड्स के बारे में इस वीडियो में मैं आपको ज्ञान देने वाला हूं। वो सारी की सारी इमर्जन रॉड जो है 1500 वॉट की होने वाली है। आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसमें आपको और भी ऑप्शन मिल जाएंगे 1000 वॉट का, 2000 वॉट का, लेकिन मैं आपको जो है 1500 वॉट वाले ही दिखाने वाला हूं। और जितने आपको दिखाऊंगा सभी आपको शॉक प्रूफ मिलेंगे, मतलब उनके अंदर प्लास्टिक का इस्तेमाल होगा तो आपको करंट लगने की टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल भी। रस्ट फ्री होने वाले हैं जितने भी। अब मैं आपको बताता हूं, ये जो इनके एलिमेंट होते हैं जो पानी के अंदर जाता है रॉड का, उस पर यूज करने के बाद जो है पपड़ी सी जम जाती है, लेकिन मैं आपको जितने दिखाऊंगा उन पर ये पपड़ी नहीं जमेगी। वाटर प्रूफ है सारे के सारे। अब यहाँ पर वाटर प्रूफ होने का मतलब ये है कि अगर आप जो है इमर्जन रॉड अपने अंदर डाल रहे हैं पानी में और आपका गलती से हाथ चला जाता है पानी के अंदर, तो आपको बिल्कुल भी शॉक नहीं लगेगा। इस तरीके का वो शॉक और वाटर प्रूफ होने वाला है। तो लेकिन मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप जबरदस्ती उंगली ना डालें उसके अंदर, मतलब डल भी जाती है तो आपको शॉक नहीं लगेगा, वाटर प्रूफ है। बकेट का हैंडल आपको ऑब्वियसली सभी के अंदर मिलेगा, और जितने आपको दिखाऊंगा सबका केबल लेंथ आपको 1.5 से लेकर 2 मीटर की केबल लेंथ मिलने वाली है सभी में। तो दोस्तों, ये मैंने आपको बता दी, सभी के अंदर होंगे। अब बढ़ते हैं हमारे टॉप 5 की लिस्ट की तरफ, लेकिन उससे पहले प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा जिन जिनको जरूरत है। ये बेस्ट ही होने वाला है। तो चलिए दोस्त, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर जो मैंने रखा है दोस्तों, वो है बजाज की इमर्जन रॉड। आप मेरे साइड में देख सकते हैं 555 रुपीज करंट प्राइस है, ऊपर नीचे हो सकता है। 1 साल की वारंटी आपको मिल जाएगी इसके ऊपर, और 40 सेंटीमीटर की लंबाई के साथ ही आपको मिल रहा है 16A सॉकेट के साथ। कोई भी अप्लायंस जिसका वॉट 1150 से ऊपर है उसमें आपको जो है 16A वाला सॉकेट या कहूं तो प्लग दिया जाता है। तो दोस्तों, काफी अच्छा है। बजाज इज अ वेरी वेरी फेमस ब्रांड हियर इन इंडिया। तो दोस्तों, ये भी आपके लिए काफी अच्छा एक ऑप्शन खरीदने के लिए हो सकता है। सेकंड नंबर जो मैंने दोस्तों रखी है वो है रिको की इमर्जन रॉड। आप मेरे साइड में देख सकते हैं 757 रुपीज करंट प्राइस है, ऊपर नीचे हो सकता है। 1 साल की वारंटी आपको इसके ऊपर मिल जाती है, और लेंथ की बात करता हूं तो 25 सेंटीमीटर की लंबाई के साथ ये इमर्जन रॉड आपको इस वक्त मिल रही है। ISI सर्टिफाइड भी है, इसका मतलब काफी बढ़िया है, एकदम ब्रांडेड है। रिको इज अ वेरी वेरी फेमस ब्रांड। तो दोस्तों, इसी ये इमर्जन रॉड भी आपके लिए काफी एक अच्छा ऑप्शन खरीदने के लिए हो सकता है। दोस्तों, आपको ज्यादा ढूंढने की जरूरत नहीं है, ये बेस्ट इमर्जन रॉड्स हैं 1500 वॉट वाली जो मैं आपको बता रहा हूं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बस आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए तो आपको अपनी इमर्जन रॉड मिल जाएगी। थर्ड नंबर जो दोस्तों मैंने रखी है वो है क्रॉम्पटन की इमर्जन रॉड। आप मेरे साइड में देख सकते हैं 499 करंट प्राइस है, ऊपर नीचे हो सकता है। 1 साल की वारंटी इस प्राइस रेंज में आपको मिल रही है। हीट इंडिकेटिंग लाइट भी आपको इसके साथ मिल जाती है। इसका मतलब जब भी ये जलता है, आप इसको लगाते हैं प्लग इसका, तो एक लाइट जल जाती है रेड कलर की। लेंथ की बात करता हूं तो 32 सेंटीमीटर की लेंथ लंबाई के साथ ही आपको मिल रहा है, और ये भी ISI सर्टिफाइड है। तो मतलब एकदम ब्रांडेड है, एजेंसी द्वारा ये सर्टिफाइड करा गया है इंडिया के अंदर। तो दोस्तों, क्रॉम्पटन भी काफी फेमस ब्रांड है, इसके एयर कूलर भी बहुत ज्यादा फेमस है। इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेज में क्रॉम्पटन इज अ वेरी वेरी रिकॉग्नाइज्ड ब्रांड। तो दोस्तों, ये भी आपके लिए काफी अच्छा एक परचेजिंग ऑप्शन खरीदने के लिए हो सकता है। दोस्तों, इसमें फोर्थ नंबर जो मैंने रखा है वो है हैवेल्स का इमर्जन रॉड। आप मेरे साइड में देख सकते हैं करंट प्राइस चल रहा है 729 रुपीज, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है। इस पे आपको जो है 2 साल की वारंटी मिल जाएगी, जो कि एज कंपेयर टू द रेस्ट ऑफ दीज काफी ज्यादा है 2 साल की इस प्राइस रेंज में। हीटिंग इंडिकेटिंग लाइट भी आपको मिल जाती है, लग जाएगा, आप प्लग लगा देंगे तो बत्ती चल जाएगी, निकाल देंगे तो इंडिकेट करेगा वो आपको बेसिकली। लेंथ की बात करूं, लंबाई की बात करूं तो 34 सेंटीमीटर की लंबाई के साथ आपको मिलता है। काफी डीप आपकी बकेट के अंदर ये जा सकता है। ISI सर्टिफाइड है, इसका मतलब बिल्कुल आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एकदम क्वालिटी जो है इसकी टेस्टिंग अच्छे से करी गई है। तो दोस्तों, ये भी आपके लिए काफी बढ़िया एक परचेजिंग ऑप्शन हो सकता है, जस्ट बिकॉज हैवेल्स इज अ वेरी वेरी फेमस ब्रांड। लास्टली जो हमने रखी है वो है USHA की इमर्जन रॉड। आप मेरे साइड में देख सकते हैं 533 रुपीज करंट प्राइस है, ऊपर नीचे हो सकता है। 2 साल की वारंटी आपको इसके ऊपर मिल रही है इस प्राइस रेंज के अंदर। लेंथ की बात करता हूं तो 30.5 सेंटीमीटर की लेंथ लंबाई के साथ ही आपको मिल रही है। हीट इंडिकेटिंग लाइट भी आपको इसके अंदर मिल जाती है, बत्ती जलाने वाली। जब जलेगा तो बत्ती जल जाएगी, जब निकालेंगे प्लग तो बत्ती बुझ जाएगी। और ISI सर्टिफाइड भी है, इसका मतलब एजेंसी ने सर्टिफाई कर रखा है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स के लिए। तो दोस्तों, एकदम सेफ है, ये ISI सर्टिफाइड है। तो दोस्तों, USHA भी काफी फेमस ब्रांड है, काफी पुराना है। USHA की मशीन जो हाथ से चलाई जाती है वो भी काफी ज्यादा फेमस है। तो दोस्तों, ये भी आपके लिए काफी अच्छा एक परचेजिंग ऑप्शन ब्रांड खरीदने के लिए हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी टॉप 5 की वजह की लिस्ट। इन सभी के बारे में अच्छे तरीके से डिटेल में जानना है तो खोजडील की वेबसाइट पर जाइए, और इनके ऊपर आप ब्लॉग्स और आर्टिकल्स जो लिखे गए उन्हें आप पढ़ सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए दोस्तों, ऐसी वीडियोस के साथ हम लोग मिलते रहेंगे आपसे अगली वीडियोस में।